अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन हज़रात, उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। एक और वीडियो मदीना मुनव्वरा से हाज़िर है। पिछली वीडियो में हमने देखा था मस्जिद गमामा, और मस्जिद गमामा के साथ ही है एक और मस्जिद, छोटी सी मस्जिद सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आज की वीडियो में हम वो देख लेते हैं। चलिए जी, ये है मस्जिद गमामा अल-गमामा, जो पिछली वीडियो में देखा था। यहाँ से जैसे ही आप बाहर निकलेंगे तो सामने एक मिनी मार्केट है, छोटी सी ज्वेलरी की, और उसके साथ ही थोड़ा सा आगे आएंगे तो ये आपको मस्जिद नज़र आएगी, छोटी सी मस्जिद अबू बकर सिद्दीक़। यहाँ पर भी ज़ायरीन का काफ़ी रश लगा हुआ है। ख़वातीन जो हैं वो बाहर हैं, बल्कि गेट में भी नज़र आ रही हैं, काफ़ी रश बनाया हुआ है गेट पर भी उन्होंने। तो ये लिखा हुआ हाज़ा मस्जिद सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला। ग्रे कलर के पत्थर हैं बड़े बड़े, उनसे तामीर की हुई ये मस्जिद। इस तरफ है जनाब मस्जिद की मेहराब, और यहाँ पर भी कबूतरों ने डेरे लगाए हुए हैं। ख़वातीन काफ़ी खड़ी यहाँ कि थोड़ा सा रश कम हो जाए तो फिर मैं अंदर भी जाता हूँ इंशाल्लाह। ये देखो बच्चे शरारतें कर रहे हैं कबूतरों के साथ, उनको उड़ा दिया। ये गया, ये बच्चा शरारती बच्चा कबूतर उड़ा रहा है और फिर साथ वीडियो बना रहा है बच्चा। मज़े कर रहे हैं भाई बच्चे। आइए जी, हम चलते हैं मस्जिद के अंदर। गार्ड एक खड़े हुए हैं, वो बता भी रहे हैं कि औरतों का अंदर जाना मना है, लेकिन फिर भी औरतें जो हैं वो रास्ता नहीं छोड़ रही हैं। देखें, वो बज़िद हैं कि हमने वीडियो बनानी है। काफ़ी औरतें दरवाजे में खड़े होकर वीडियो बना रही हैं, लेकिन रास्ता नहीं मिला। मस्जिद अबू बकर सिद्दीक़ के अंदरूनी मनाज़िर। बाहर तो ग्रे कलर के बड़े बड़े पत्थर नज़र आ रहे हैं, लेकिन अंदर जो आप देखें तो छोटी छोटी ईंटें और मट्टी और गारा उससे बनी हुई है। ये देखें, बाहर की साइड पर जो है वो ग्रे कलर के पत्थर नज़र आते हैं बड़े बड़े। ये सारी जनाब ये ओरिजिनल हालत में है। तो महकमा जो सकाफ़त है ये उसके ज़ेरे इंतज़ाम है, वो इसको मेंटेन कर रहे हैं, सऊदी वज़ारत सकाफ़त और हेरिटेज। अब मैं बाहर वाली साइड पर आ गई हूँ। बाहर से देखें तो बाहर आपको डार्क ग्रे कलर के पत्थर नज़र आएंगे, और इस तरफ भी। ये थी दोस्तों आज की वीडियो, मस्जिद सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में किसी और ज़ियारत की आपको ज़ियारत करवाऊँगा इंशाअल्लाह। मदीना मुनव्वरा मस्जिद सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ से अल्लाह हाफ़िज़। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।